आज जो वीडियो ना 8000 सीरीज में 8600G के साथ बिल्ड होने वाला है, जिसका प्राइस होने में मात्र 33,500, जो कि कंप्यूटर से हम बताने जा क्या कर 8600G प्रोसेसर है इसके अंदर में। मदरबोर्ड की जो बात करते हैं आसूस की तरफ से हमारे B650 आसूस मदरबोर्ड है। रैम की जो बात करते हैं कॉर्सेयर 16GB 5200 रैम है इसके अंदर। SSD की जो बात है 500GB कूलसेल P3 है और साथ में पावर सप्लाई CX500 कॉर्सेयर की तरफ से हमारे साथ में 4 पंखे वाला कैबिनेट। इस टाइप का पीसी यदि आप लोगों को चाहिए तो अपना गिनीज और ले जाओ 102 विशाल और एड्रेस होने वाला है।